राम राम जी। आज अपने चैलेंज का 57वां दिन और सुबह के फर्स्ट वर्कआउट में हमने आज बहुत अच्छे से लेग, शोल्डर और बाइसेप्स को ट्रेन किया। और अब जब मैं वीडियो में वॉइस ओवर कर रहा हूँ तब मेरे को फिर से फीवर चढ़ा हुआ है। ऐसा लग रहा है कि फीवर का और मेरा बीच में कंपटीशन चल रहा है। ये कह रहा है कि मैं चैलेंज पूरा नहीं होने दूंगा और मैं हार मानने को तैयार नहीं हूँ, क्योंकि अब इस टाइम मैंने देखा था मेरे को 102 फीवर है। तो दवाई ले ली है, देखते हैं कल सुबह कैसा रहता है। सेकंड वर्कआउट का टाइम हो गया है। इसमें 15-20 मिनट वॉकिंग करके और थोड़ी सी कार्डियो करेंगे। तो शुरू करते हैं अपना सेकंड वर्कआउट। लेट्स गो। 4 किलोमीटर की वॉकिंग और थोड़ी सी कार्डियो करके सेकंड वर्कआउट किया कंप्लीट। बहुत अच्छे से नहीं कह सकते, क्योंकि अब पता नहीं शाम होते होते दोबारा बॉडी में पेन शुरू हो गया है, लेकिन हाँ वर्कआउट मैंने पूरा कर लिया। आज दिन के सभी टास्क हुए कंप्लीट। गुड नाइट सभी को।